Dear students, welcome to the today e-lecture of Marketing Management Unit First, Module First, Introduction to Marketing, Lecture number 3. In Lecture number 3, we will discuss two topics. First of all, we will discuss nature of marketing, and after that, we will discuss scope of marketing. First of all, we will discuss nature of marketing. Marketing management is the part of the overall management. First semester में FOM सब्जेक्ट में आपने नेचर ऑफ मैनेजमेंट पढ़ा था, जिसमें आया था कि मैनेजमेंट आर्ट भी है और मैनेजमेंट साइंस भी है. बिकॉज मार्केटिंग मैनेजमेंट इज द पार्ट ऑफ द ओवरऑल मैनेजमेंट, तो मार्केटिंग मैनेजमेंट की भी क्या नेचर होगी कि मार्केटिंग साइंस भी है और मार्केटिंग आर्ट भी है. फर्स्ट हम नेचर पढ़ेंगे मार्केटिंग एज ए साइंस. साइंस का मतलब क्या होता है, जहाँ पर डेटा की प्रॉपर गैदरिंग कर कर उसका एनालिसिस कर कर फिर डिसीजन लिया जाता है. साइंटिफिक टूल्स के थ्रू से हम साइंस बोलते हैं. तो मार्केटिंग का एक पार्ट होता है मार्केटिंग रिसर्च, जिसमें कस्टमर की नीड्स और वांट्स को आइडेंटिफाई किया जाता है. और कुछ रिसर्च के टूल्स होते हैं जैसे जेड टेस्ट, टी टेस्ट, काई स्क्वायर, अनोवा. उन टेस्ट को अप्लाई कर कर फिर रिजल्ट को बताया जाता है. तो ये कौन सा पार्ट हो गया मार्केटिंग का, साइंटिफिक पार्ट हो गया. सेकंड क्या है, मार्केटिंग एज एन आर्ट. मार्केटिंग का एक पार्ट होता है पर्सनल सेलिंग. तो पर्सनल सेलिंग का मतलब होता है फेस टू फेस इंटरेक्शन विद द प्रोस्पेक्ट फॉर द पर्पज ऑफ मेकिंग सेल्स. तो कोई पर्सन है जिसे 5 साल हो गई है पर्सनल सेलिंग करते हुए, कोई पर्सन है जिसकी अभी फर्स्ट कॉल ही है, तो बट ऑब्वियस जिसको 5 साल हो गई है पर्सनल सेलिंग करते हुए वो ज़्यादा कॉन्फिडेंट होगा, उसकी अप्रोच ज़्यादा इफेक्टिव होगी बजाय उसके जो कि आज फर्स्ट टाइम पर्सनल सेलिंग कर रहा है. तो आर्ट का मतलब क्या होता है कि वो चीज़ जो आपको टाइम के साथ एक्सपीरियंस के साथ आती है. तो मार्केटिंग भी क्या है, एक आर्ट है. नेक्स्ट क्या है, ह्यूमन एक्टिविटी. मार्केटिंग बेसिकली क्या है, ह्यूमन एक्टिविटी है, क्योंकि जो मार्केटिंग है उसमें कस्टमर के नीड्स और वांट्स को आइडेंटिफाई किया जाता है. तो जो कस्टमर्स होते हैं वो भी ह्यूमन बीइंग होते हैं, और जो उनकी नीड्स और वांट्स को आइडेंटिफाई कर रहे हैं मार्केटर्स, वो भी ह्यूमन बीइंग्स होते हैं. तो बेसिकली मार्केटिंग एक ह्यूमन एक्टिविटी है जिसमें ह्यूमन नीड्स को ह्यूमन एफर्ट्स के द्वारा सेटिस्फाइड किया जाता है. बेसिकली ये ह्यूमन एक्शन फॉर ह्यूमन सेटिस्फैक्शन होता है. नेक्स्ट नेचर क्या है, कंज्यूमर ओरिएंटेड. मार्केटिंग है वो स्टार्ट आइडेंटिफिकेशन ऑफ कंज्यूमर नीड्स एंड वांट्स से होती है, और मार्केटिंग खत्म है वो सेटिस्फैक्शन ऑफ कंज्यूमर नीड्स एंड वांट्स से होती है. तो मार्केटिंग है कस्टमर से ही स्टार्ट होकर कस्टमर पर ही ख़त्म होती है. तो जो मार्केटिंग का मेन नेचर होती है क्या होती है कि सेटिस्फाई करना कंज्यूमर की नीड्स और वांट्स को. तो कंज्यूमर ओरिएंटेड है. नेक्स्ट नेचर क्या है, एक्सचेंज प्रोसेस. एक्सचेंज का मतलब क्या होता है, दो पार्टीज होती हैं, दोनों एक दूसरे के इंटरेस्ट की वैल्यूएबल थिंग्स रखती हैं और वो आपस में एक दूसरे को वो थिंग्स दे देते हैं. इसे ही हम क्या बोलते हैं, एक्सचेंज बोलते हैं. तो बेसिकली मार्केटिंग से जो एक्सचेंज प्रोसेस है वो इनिशिएट होता है. कस्टमर के पास पैसा होता है, उसे अपनी नीड्स को सेटिस्फाई करने वाले प्रोडक्ट्स चाहिए होते हैं. कंपनीज के पास प्रोडक्ट्स होते हैं, उन्हें कस्टमर्स चाहिए होते हैं. तो मार्केटिंग प्रोसेस के थ्रू बेसिकली एक्सचेंज प्रोसेस फैसिलिटेट होता है. नेक्स्ट क्या है, मार्केटिंग स्टार्ट्स कस्टमर से होती है और ख़त्म कस्टमर्स तक होती है, क्योंकि जो मार्केटिंग में जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं वो कंज्यूमर ओरिएंटेड होती है. नेक्स्ट क्या है, नेचर क्रिएशन ऑफ यूटिलिटीज़. जो मार्केटिंग है उसकी क्या नेचर है कि वो यूटिलिटीज़ को क्रिएट करती है. यूटिलिटी का मतलब होता है अमाउंट ऑफ सेटिस्फैक्शन विच इज़ ड्राइव्ड बाय द कंज्यूमर. तो बेसिकली जो मार्केटिंग है ये 4 टाइप की यूटिलिटीज़ प्रोवाइड कराती है, टाइम यूटिलिटी, प्लेस यूटिलिटी, पोजेशन यूटिलिटी एंड फॉर्म यूटिलिटी. तो फर्स्ट क्या है, फॉर्म यूटिलिटी. मैन्युफैक्चरर है वो रॉ मटेरियल को फिनिश गुड्स में कन्वर्ट कर कर कंज्यूमर्स को फॉर्म यूटिलिटी प्रोवाइड कराते हैं. हमें बिस्किट्स चाहिए तो बिस्किट्स के लिए रॉ मटेरियल क्या होगा, मिल्क होगा, शुगर होगी, ग्लूकोज होगा. तो जो मार्केटर है, मैन्युफैक्चरर है, इन रॉ मटेरियल्स को मशीन्स के थ्रू फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करता है. तो हमें कौन सी यूटिलिटी मिल रही है, फॉर्म यूटिलिटी. सेकंड क्या था, प्लेस यूटिलिटी. कस्टमर को जिस जगह पे प्रोडक्ट चाहिए उस जगह पे प्रोडक्ट अवेलेबल कराकर कौन सी यूटिलिटी प्रोवाइड कराई जा रही है, प्लेस यूटिलिटी. जैसे कि फॉर एग्जांपल डिस्ट्रीब्यूशन के थ्रू जो भी मार्केटिंग कंपनीज हैं वो कस्टमर्स को प्लेस यूटिलिटी प्रोवाइड कराते हैं. नेक्स्ट क्या है, टाइम यूटिलिटी. टाइम यूटिलिटी से क्या मतलब है, कंज्यूमर को जिस टाइम पे प्रोडक्ट चाहिए उस टाइम पे प्रोडक्ट अवेलेबल कराकर मार्केटर्स टाइम यूटिलिटी प्रोवाइड कराते हैं. जैसे बैंक है वो एटीएम के थ्रू टाइम यूटिलिटी भी प्रोवाइड करा रहे हैं और प्लेस यूटिलिटी भी प्रोवाइड करा रहे हैं. आपको रात को 2 बजे पैसे चाहिए तो आप एटीएम से जाकर है पैसे निकलवा कर आ सकते हो. लास्ट क्या है, पोजेशन यूटिलिटी.
मार्केटर हैं, मार्केटिंग के थ्रू कंज्यूमर्स को राइट दे देते हैं, ओनरशिप दे देते हैं कि वो उनके प्रोडक्ट्स और सर्विस को जैसे चाहे वैसे यूज कर सकता है और उससे बेनिफिट्स ले सकता है। तो इसे हम क्या बोलते हैं, पोजीशन यूटिलिटी बोलते हैं। नेक्स्ट नेचर क्या है, मार्केटिंग इज एन इकोनॉमिक फंक्शन। बेसिकली मार्केटिंग में डिमांड आती है, सप्लाई आती है। तो डिमांड है, सप्लाई है, ये किसके पार्ट है, इकोनॉमी के पार्ट है। जीएनपी आती है, जीडीपी आती है। तो जिस कंट्री में जितनी ज़्यादा मार्केटिंग एक्टिविटीज़ होती हैं उस कंट्री की जीडीपी जीएनपी उतनी ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है। कंपनी है वो इकोनॉमी की ग्रोथ स्टेज में होती है। तो ये सब किसके पोर्शन हो गए, इकोनॉमी के। तो मार्केटिंग की क्या नेचर है कि मार्केटिंग एक इकोनॉमिक फंक्शन है। नेक्स्ट क्या है, मार्केटिंग इज ए लीगल प्रोसेस बाय विच ओनरशिप ट्रांसफर्स। बेसिकली मार्केटिंग एक प्रोसेस है, लीगल प्रोसेस है, जिसके थ्रू मैन्युफैक्चरर्स हैं वो अपने गुड्स और सर्विस की ओनरशिप कस्टमर को दे देते हैं। नेक्स्ट क्या है, मार्केटिंग इज ए सिस्टम ऑफ इंटरेक्टिंग बिजनेस एक्टिविटीज। तो बेसिकली मार्केटिंग एक सिस्टम है, इसकी नेचर है कि एक सिस्टम है, इसके नंबर ऑफ सब सिस्टम्स होते हैं जो कि एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं। रिसर्च डिपार्टमेंट रिसर्च करता है, कस्टमर की नीड्स और वांट्स को आइडेंटिफाई करता है, उसके बेस पे प्रोडक्ट का प्रोटोटाइप बनाता है। प्रोडक्शन डिपार्टमेंट उसके बेस पर रॉ मटेरियल्स को परचेज करता है। प्रोडक्शन डिपार्टमेंट उसके बेस पर प्रोडक्ट को बनाता है। उसके बाद मार्केटिंग में एडवर्टाइजमेंट डिपार्टमेंट है, उसकी अवेयरनेस क्रिएट करता है। सेल्स डिपार्टमेंट उस प्रोडक्ट को सेल्स करता है और आफ्टर सेल सर्विस डिपार्टमेंट है वो कस्टमर सेटिस्फैक्शन प्रोवाइड कराता है। तो नंबर ऑफ बिजनेस एक्टिविटीज़ हैं वो मार्केटिंग में इंक्लूड हो रही हैं। नेक्स्ट क्या है, मार्केटिंग एक मैनेजरियल फंक्शन है। मार्केटिंग मैनेजमेंट है तो मैनेजमेंट के हमने फंक्शन पढ़े थे, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग और कंट्रोलिंग। तो जो मार्केटिंग मैनेजर होता है उसे ये सारे फंक्शंस परफॉर्म करने होते हैं। प्लानिंग भी करनी होती है, ऑर्गेनाइजिंग भी करनी होती है, स्टाफिंग भी करनी होती है, डायरेक्शन भी देना होता है और कंट्रोलिंग भी करनी होती है। नेक्स्ट क्या है, मार्केटिंग हैज़ डुअल ऑब्जेक्टिव। मार्केटिंग का ऑब्जेक्टिव केवल प्रॉफिट मेकिंग नहीं होता है या मार्केटिंग का ऑब्जेक्टिव केवल कस्टमर सेटिस्फेक्शन नहीं होता है। मार्केटिंग का ऑब्जेक्टिव होता है प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन थ्रू कस्टमर सेटिस्फेक्शन। तो ये इसकी नेचर होती है। लास्ट नेचर क्या है, मार्केटिंग इज ए डायनेमिक प्रोसेस। जो चीज़ टाइम के साथ चेंज हो जाती है उसे हम डायनेमिक बोलते हैं और जो चीज़ टाइम के साथ सेम रहती है उसे हम स्टैटिक बोलते हैं। तो मार्केटिंग है वो एक डायनेमिक प्रोसेस है, क्योंकि मार्केटिंग एनवायरनमेंट है, चाहे वो पॉलिटिकल हो, इकोनॉमिक हो, सोशल हो, टेक्नोलॉजिकल हो, कल्चरल हो, सारे के सारे जो एनवायरनमेंट है वो चेंज होते रहते हैं। उसके अकॉर्डिंग कंपनीज की जो मार्केटिंग एक्टिविटीज़ है वो भी चेंज होती रहती है। इसी तरीके से कंज्यूमर का बिहेवियर है वो भी चेंज होता रहता है। पॉलिटिकल फैक्टर, पर्सनल फैक्टर, साइकोलॉजिकल फैक्टर, कल्चरल फैक्टर, सब कल्चर, सोशल फैक्टर, नंबर ऑफ फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। तो इस वजह से मार्केटिंग एक्टिविटीज़ भी चेंज होती रहती हैं। तो ये आपका जो नेचर ऑफ मार्केटिंग था ये कंप्लीट होता है, जिसमें हमने पढ़ा मार्केटिंग एज ए साइंस, मार्केटिंग एज एन आर्ट, मार्केटिंग इज ह्यूमन एक्टिविटी, मार्केटिंग इज कंज्यूमर ओरिएंटेड, मार्केटिंग इज ए एक्सचेंज प्रोसेस, मार्केटिंग स्टार्ट्स एंड एंड विथ कस्टमर्स, मार्केटिंग क्रिएट्स यूटिलिटीज, marketing is an economic function, marketing is a legal process by which ownership transfers, marketing is a system of interacting business activities, marketing is a managerial function, मार्केटिंग हैज़ डुअल ऑब्जेक्टिव्स और मार्केटिंग इज ए डायनेमिक प्रोसेस। अब नेक्स्ट आ जाता है स्कोप ऑफ मार्केटिंग। बेसिकली जो मार्केटिंग का स्कोप है वो वेरी वाइड स्कोप है। इसमें कंज्यूमर बिहेवियर भी आता है, प्राइजिंग भी, परचेजिंग भी, सेल्स मैनेजमेंट भी, मार्केटिंग कम्युनिकेशन भी, कंपेरेटिव मार्केटिंग, सोसाइटल मार्केटिंग, चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, इंटरनेशनल मार्केटिंग, होलिस्टिक मार्केटिंग, ग्रीन मार्केटिंग, मार्केटिंग रिसर्च, ये सब मार्केटिंग के ही पार्ट होते हैं। तो अगर हम कहें तो मार्केटिंग का स्कोप काफ़ी वाइड होता है। स्टैंटन ने मार्केटिंग के स्कोप को दो डायमेंशंस में डिवाइड किया है। फर्स्ट है ब्रॉड डायमेंशन ऑफ मार्केटिंग और सेकेंड है बिजनेस डायमेंशन ऑफ मार्केटिंग। ब्रॉड डायमेंशन ऑफ मार्केटिंग का मतलब मार्केटिंग एक ऐसी एक्टिविटी है जो कि बिजनेस फर्म्स तो परफॉर्म करते हैं, उसके साथ हर टाइप की ऑर्गेनाइजेशन एज वेल एज इंडिविजुअल भी मार्केटिंग करता है। कोई बच्चा अपनी मम्मी से चॉकलेट की जिद कर रहा है तो वो भी मार्केटिंग कर रहा है। पॉलिटिशियंस हैं वो वोटर से है, वोट के लिए प्रेफरेंस कर रहे हैं, वोट के लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं, तो वो भी अपनी मार्केटिंग कर रहे हैं। तो यहाँ पे 3 पॉइंट इंपॉर्टेंट हैं। मार्केटर, पीपल या ऑर्गेनाइजेशन जो कि एक्सचेंज करना चाहता है, क्या वो मार्केट कर सकते हैं गुड्स, आइडियाज़ और सर्विसेज को, और मार्केट होना चाहिए। मतलब
जिनके साथ वो एक्सचेंज करना चाहते हैं वो फिजिकली या वर्चुअली आपस में प्रेजेंट होने चाहिए। तो जहाँ पर भी मार्केटर होगा उनके पास गुड सर्विस और आइडियाज़ होंगी, मार्केट होगा और जिनके साथ एक्सचेंज करना चाहते हैं वो अवेलेबल होंगे, तो वहीं पे ही मार्केटिंग एक्टिविटी होगी। तो मार्केटिंग कैन अकर एट टाइम व्हेन वन सोशल यूनिट यानी कि पर्सन और ऑर्गेनाइजेशन स्ट्राइव्स टू एक्सचेंज समथिंग ऑफ वैल्यू विद अनदर सोशल यूनिट। तो इस डायमेंशन के अकॉर्डिंग फाउंडेशन क्या है मार्केटिंग का? एक्सचेंज। तो जहाँ कहीं पे भी एक्सचेंज होता है इट मीन्स वहाँ पे मार्केटिंग हो रही है। सेकंड क्या है? बिजनेस डायमेंशन ऑफ मार्केटिंग। बिजनेस कंटेक्स्ट में मार्केटिंग बेसिकली वो एक्टिविटी है जिसके थ्रू प्रोडक्ट्स की प्लानिंग की जाती है, उसकी प्राइसिंग डिसाइड की जाती है, उसको प्रमोट किया जाता है, उसको डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है जिससे कस्टमर की नीड्स और वांट्स तो सेटिस्फाइड हो ही हो, साथ के साथ ऑर्गेनाइजेशन के जो ऑब्जेक्टिव्स हैं वो भी अचीव हो। तो इस डायमेंशन के अकॉर्डिंग जो मार्केटिंग ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो बेसिकली 10 टाइप्स की एंटिटीज़ की मार्केटिंग करती हैं। गुड्स की, सर्विसेज की, एक्सपीरियंस की, इवेंट की, पर्सनस की, प्रॉपर्टीज़ की, ऑर्गेनाइजेशंस, इंफॉर्मेशन, प्लेस और आइडियाज़। तो फर्स्ट क्या है? गुड्स। गुड्स बेसिकली फिजिकल एंटिटी होती है जिसे हम टच और फील कर सकते हैं, जैसे कि शर्ट है, फैन है, रिस्ट वॉच है, कंप्यूटर है, लैपटॉप है, स्मार्टफोन्स है, सारे के सारे गुड्स हैं। तो नंबर ऑफ मार्केटिंग कंपनीज हैं जो कि गुड्स की मार्केटिंग करती हैं। सेकंड, सर्विसेज। व्हेन ह्यूमन एफर्ट्स आर क्लब्ड विद मैकेनिकल एफर्ट्स टू क्रिएट इंटेंजिबल बेनिफिट्स टू द कस्टमर्स। तो काफ़ी सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि सर्विस की मार्केटिंग करती हैं, उनके लिए जो प्रोडक्ट है उनकी सर्विस होती है, जैसे हेल्थ केयर है, एयरलाइंस है, होटल्स हैं, बार्बर्स हैं, प्रोफेशनल्स हैं, ये सारी के सारी हैं सर्विसेज दे रही हैं। तो ना तो कोई कंपनी 100% गुड्स देती है, ना ही कोई कंपनी खाली 100% सर्विसेज देती है, इनका मिक्सचर होता है। गुड्स के साथ सर्विसेज दी जाती है और सर्विसेज के साथ गुड्स दी जाती है। नेक्स्ट क्या है? एक्सपीरियंसेज। एक्सपीरियंसेस की मार्केटिंग भी की जाती है, जैसे कि नंबर ऑफ कंपनीज हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि कस्टमर्स को अच्छा एक्सपीरियंस देती हैं और उसकी मार्केटिंग करती हैं, जैसे कि फन एंड फूड है, डिज्नीलैंड है, ये सारे के सारे वाटर पार्क हैं, एम्यूजमेंट्स हैं, ये एक्सपीरियंसेस की मार्केटिंग करते हैं। कस्टमर्स वहाँ पर जाते हैं, टिकट लेते हैं और अपने साथ एक अच्छा एक्सपीरियंस लेकर आते हैं। नेक्स्ट क्या है? इवेंट। आज की डेट में बहुत सारी इवेंट मैनेजमेंट कंपनीज हैं, उनके लिए कोई भी इवेंट, चाहे वो मैरिज एनिवर्सरी हो, चाहे मैरिज फंक्शन हो, बर्थडे सेलिब्रेशन हो, न्यू ईयर हो, दिवाली का सेलिब्रेशन हो, वो इवेंट इनके लिए प्रोडक्ट होता है और वो उसकी मार्केटिंग करते हैं और वो उस इवेंट की पूरी मैनेजमेंट करते हैं। आज की डेट में नंबर ऑफ कंपनीज हैं जो अपना कोई भी नया प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस करती हैं तो उसको एक प्रॉपर लॉन्चिंग प्लेटफॉर्म देती हैं, तो उसके लिए वो इवेंट मैनेजमेंट कंपनीज की हेल्प लेती है। नेक्स्ट है पर्सन्स। आज की डेट में सेलिब्रिटी मार्केटिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो रही है क्योंकि 30 सेकेंड के एडवर्टाइजमेंट में कंपनीज इतना नहीं दिखा सकती, अगर उसमें एक सेलिब्रिटी हो तो अटेंशन ज़्यादा ग्रैब हो पाती है। तो कंपनीज फेमस सेलिब्रिटीज़ को, चाहे वो क्रिकेटर हो चाहे बॉलीवुड सेलिब्रिटी हो, उसको अपने एडवर्टाइजमेंट में लेती है और उसके थ्रू अपने प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग कर रही है। तो वहाँ पर उसका फोकस किसके ऊपर होता है? उस सेलिब्रिटी के ऊपर होता है और वो उनको ब्रांड एंडोर्समेंट करती है, उनको ब्रांड एम्बेसडर्स बनाती है। नेक्स्ट क्या है? प्लेसेज। जो टूरिस्ट कॉरपोरेशंस होते हैं, जैसे राजस्थान टूरिज्म है, गुजरात टूरिज्म है, इनके लिए जो राजस्थान में या गुजरात में या अदर स्टेट के जो टूरिज्म है डिपार्टमेंट है, उनके लिए उस स्टेट के जितने भी हिस्टोरिकल प्लेसेज हैं वो बेसिकली क्या है? प्रोडक्ट्स हैं, वो उनकी मार्केटिंग करते हैं और जो भी टूरिस्ट आते हैं उन टूरिस्ट के लिए टिकट लगाते हैं और बदले में है वो उन प्लेसेज को विजिट करते हैं। नेक्स्ट क्या है? प्रॉपर्टीज़। प्रॉपर्टीज है दो टाइप से हो सकती है, रियल प्रॉपर्टीज और फाइनेंशियल प्रॉपर्टीज। तो रियल प्रॉपर्टीज का मतलब रियल एस्टेट और फाइनेंशियल प्रॉपर्टीज का मतलब स्टॉक्स एंड बॉन्ड्स। तो रियल एस्टेट कोई डीलर है जिसने फ्लैट्स बनाए हुए हैं तो उसके लिए वो प्रॉपर्टी ही उसका प्रोडक्ट है, वो फ्लैट्स को सेल कर रहा है तो वो प्रॉपर्टीज़ की मार्केटिंग कर रहा है। और जो रेलिगियर है, शेयर खान है, ICICI प्रूडेंशियल है जो डीमेट अकाउंट ओपन कर रही हैं, उसके थ्रू वो शेयर स्टॉक्स की और बॉन्ड्स की क्या करती हैं? सिक्योरिटीज़ की मार्केटिंग कर रही हैं। तो वो उनके लिए क्या हो गया? प्रोडक्ट हो गया, प्रॉपर्टीज़। नेक्स्ट क्या है? ऑर्गेनाइजेशंस। बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनको 100 साल से ऊपर हो गए हैं और डाइवर्सिफाइड हैं, तो वो चाहती हैं कि उनकी ऑर्गेनाइजेशन है उनकी मार्केटिंग हो, तो वो अपने किसी एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट की मार्केटिंग नहीं करते, वो इन नटसेल पूरी ऑर्गेनाइजेशन की मार्केटिंग करते हैं। जैसे टाटा है,
वो अपने अलग अलग प्रोडक्ट्स नहीं दिखा रहा, अपने टाटा की मार्केटिंग कर रहा है, या रिलायंस है वो अपनी रिलायंस की मार्केटिंग कर रहा है, तो वो किसकी मार्केटिंग कहलाती है? ऑर्गेनाइजेशन की मार्केटिंग कहलाती है। तो बहुत सारी कंपनीज हैं वो इस पब्लिसिटी पर और बहुत सारा पैसा खर्च करते हैं कि उनकी जो कॉर्पोरेट आइडेंटिटी है वो इंक्रीज। और नेक्स्ट क्या है? इंफॉर्मेशन। कई ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो इन्फॉर्मेशन की मार्केटिंग करती हैं, क्योंकि उनके पास जो इन्फॉर्मेशन होती है वो कस्टमर के पास नहीं होती है, तो वो उस इन्फॉर्मेशन के बेस पर है उन्हें अपना कस्टमर बनाते हैं। जैसे स्कूल्स हैं, कॉलेजेस हैं, ये अपना है इन्फॉर्मेशन बुकलेट पब्लिश करते हैं, और कोई भी एडमिशन के लिए आता है तो उन्हें अपने है प्लेसमेंट्स के बारे में बताते हैं, कॉलेज की इन्फॉर्मेशन देते हैं, यूनिवर्सिटी की इन्फॉर्मेशन देते हैं। उसके बेस पर जो विजिटर आता है वो एडमिशन लेने का डिसीजन लेता है। और लास्ट क्या है? आइडियाज़। आइडियाज़ कोई इशू भी हो सकता है, फिलोसफी भी हो सकती है, कोई कॉन्सेप्ट भी हो सकता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अजय देवगन को एक आइडिया आया कि इंडिया के जितने भी अनसंग वॉरियर्स हैं जिनको ज़्यादा लोग नहीं जानते हैं उनके बारे में बताया जाए, तो उन्होंने तानाजी मूवी बनाई। तो उनका क्या था? एक आइडिया था, तो उन्होंने मार्केटिंग की, उसको मूवी की फॉर्म में बनाया, वो उनके लिए प्रोडक्ट था, और उनको सिनेमा घर में लॉन्च कर कर लोगों ने उसके टिकट परचेज किए और उन्होंने उनको वो मूवी दिखाई। तो वो क्या था? आइडिया था। माइक्रोसॉफ्ट है, बिल गेट्स को एक आइडिया आया कि कोई ऐसा ग्राफिक यूजर इंटरफेस होना चाहिए जिस पर बार बार कमांड्स टाइप ना करनी पड़े, तो उन्होंने GUI बेस्ड पर विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम बनाया। तो उनका क्या था? ये एक आइडिया था, जिस आइडिया को उन्होंने प्रोडक्ट की फॉर्म में सेल किया। तो ये बेसिकली है स्कोप होता है बिजनेस डायमेंशन ऑफ द मार्केटिंग। तो बेसिकली मार्केटिंग के 2 स्कोप्स हैं, ब्रॉड डायमेंशन ऑफ मार्केटिंग और बिजनेस डायमेंशन ऑफ मार्केटिंग। तो इसी के साथ ही ये लेक्चर नंबर 3 जिसमें हमने नेचर ऑफ मार्केटिंग पढ़ा और स्कोप ऑफ मार्केटिंग पढ़ा, ये कंप्लीट होता है। थैंक यू वेरी मच।